Hello student, let's have one more question on the absorption of a companies. We have been given balance sheet of a Sohan Limited and Mohan Limited. If you see, we have the balance sheet of these two companies, Sohan and Mohan. It's given on 1st April 2017, the very next day on the balance sheet, because balance sheet is given for 31st March 2017. Sohan Limited agreed to absorb. You have to be very careful on the wording which is being utilized. Agree to absorb Mohan Limited. Agree to absorb, that means Sohan Limited is purchasing company and Mohan Limited is selling company. Sohan Limited agreed to absorb. They are ready to absorb Mohan Limited. Sohan is a purchasing company. Mohan is a selling company. Now, if you see in the balance sheet, they have a fixed asset investment in the Mohan Limited. They have a current asset and two more items, which is not normally not available. If you see, it's a preliminary expenses. It's preliminary expenses and P&L. This normally we call miscellaneous expenditure, deferred revenue expenditure. And on liability side, company has a share capital, equity share, Sohan Limited share fully paid, Mohan Limited share 50 paid up. They are not fully paid, 50 paid up, general reserve, debenture and creditor. So there is a one reserve, two liability. Liability consisting of two liability, debentures and creditors. Now it's given in the first adjustment, the fixed asset of Sohan Limited are shown in the books 10% less than market value. So this asset, Sohan Limited asset, is 10% are shown in the books are 10% less than the market. That means this would be equals to 90% of its value. उसका जो रियल वैल्यू उसका 90% बुक में है. वेर एज करंट असेट ऑफ मोहन लिमिटेड इंक्लूड स्टॉक विच वर्थ 176 विच इज ओवर बाय 10%. दैट मीन्स दिस स्टॉक 176 स्टॉक वुड बी इक्वल्स टू 110%. तो जो भी असेट की वैल्यू बुक से ज्यादा कम है उसको हमें एट इट्स वैल्यू लेके आना है. तो इसको हमें 90% को 100% में कन्वर्ट करना होगा, इस 110 को 100% में. द परचेस कंसिडरेशन वॉज टू बी सेटिस्फाइड बाई इश्यू ऑफ थ्री फुली पेड इक्विटी शेयर्स ऑफ सोहन लिमिटेड इन एक्सचेंज ऑफ 10 इक्विटी शेयर्स ऑफ मोहन लिमिटेड. मोहन के एवरी 10 के सामने सोहन के 3 इक्विटी शेयर इश्यू होंगे. And it is based on intrinsic value. What is the intrinsic value? Intrinsic value is nothing but net asset per share. It is based on net asset per share. तो हाउ वी फाइंड आउट नेट असेट पर शेयर, नेट असेट रिवाइज वैल्यू डिवाइडेड बाय नंबर ऑफ शेयर. तो हमें क्या करना होगा, वी फाइंड आउट द नेट असेट एट रिवाइज वैल्यू डिवाइडेड बाय नंबर ऑफ शेयर, वी गेट द इंट्रिंसिक वैल्यू. इंट्रिंसिक वैल्यू बेसिस पे आपको कैलकुलेशन करना है. तो यू ट्राई टू अंडरस्टैंड हाउ इट इज बीइंग कैलकुलेटेड. एंड बैलेंस अमाउंट इन कैश, शेयर इश्यू होंगे, बैलेंस अमाउंट विल बी पेड इन कैश. प्रिपेयर लेजर अकाउंट इन द बुक्स ऑफ मोहन, लेजर अकाउंट इन द बुक्स ऑफ मोहन, यानी कि आपको सेलिंग कंपनी में लेजर अकाउंट बनाना है. एंड पास नेसेसरी एंट्रीज इन द बुक्स ऑफ सोहन, परचेसिंग कंपनी में जनरल एंट्री लिखता है, सेलिंग कंपनी में लेजर अकाउंट. लेजर अकाउंट नॉर्मली हम लोग कौन से बनाते हैं, रियलाइजेशन, कैश बैंक, इक्विटी शेयर अकाउंट, परचेसिंग कंपनी, इक्विटी शेयर ऑफ परचेसिंग कंपनी, दीज आर द अकाउंट वी नॉर्मली प्रिपेयर. एंड जनरल एंट्री, यानी वी आर कंसर्न विद द परचेसिंग एंड सेलिंग कंपनी बोथ. तो उसमें हमें सबसे पहले तो कैलकुलेशन क्या करना होता है, पीसी का, देन गुडविल कैपिटल रिजर्व. पीसी के लिए हमें यहाँ पे क्या बोला है, बेस्ड ऑन इंट्रिंसिक वैल्यू. तो सबसे पहले वी हैव टू फाइंड आउट इंट्रिंसिक वैल्यू.
intrinsic value. As I written here, intrinsic value is nothing but net asset per share. Have you find out net asset per share? Net asset find out karna hai divided by number of share. Net asset find out karne ke time, you have to be careful. It has to be at revised value. It net asset kaise calculate karega? All asset minus all outside liabilities. But usme kabhi bhi ye assets mein fictitious asset, miscellaneous expenditure asset nahi aata. To ye do usme aayenge nahi. To sabse pehle we calculate the net asset. So सोहन मोहन का दोनों का इंट्रिंसिक वैल्यू कैलकुलेट करना है. सबसे पहले फिक्स असेट. आप देखोगे फिक्स असेट में सोहन का जो ये 21,60,000 है इक्वल्स टू 90% है, तो उसको 100% में कन्वर्ट करना है. तो आप कैसे करोगे? 90 देन 100, 21,60,000 देन हाउ मच? सो 21,60,000 इनटू 100 बाय 90, तो उसका मार्केट वैल्यू मिल जाएगा. मोहन का कुछ नहीं बोला है, तो यू टू कंसिडर द बुक वैल्यू ओनली विच इज गिवन 12 लाख रुपीस. देन इन्वेस्टमेंट, इन्वेस्टमेंट में कोई एडजस्टमेंट नहीं है, टू कंसीडर द इट्स बुक वैल्यू. करंट असेट्स, करंट असेट में अब देखोगे करंट असेट में जो मोहन का करंट असेट है, मोहन लिमिटेड, उसमें एक स्टॉक है विच इज शोन एट 110%, उसको 100% में कन्वर्ट करना है. तो 110 देन 100, 176 then how much? So you will be converted it, it its value. So you will see here current 176 into 100 upon 110. So wo convert ho jayega aapka at its value. So ye ho gaya aapka total asset minus total liability, debenture, creditors. So you will have this net asset divided by number of equity shares. So number of shares 1920 divided by 16 and 1960 divided by 24. So you have a 120 and 40. That is, this is called intrinsic value. So asset at revised value minus liability at revised value. All asset, all liabilities, when you are calculating intrinsic value, you have to consider all asset, all liability, whether purchasing company is taking over or not. But yes, asset never include fictitious asset. Deferred revenue expenditure usme kabhi aata nahi hai. Baki sari asset aa jayegi at its current value. To jiska bhi valuation diya hua, usko aapko valuation find out karna hai. So asset minus liability. Abhi is intrinsic value ka implication kya hai? Intrinsic value ka implication ye hai ki selling company Mohan Limited hai, उसके पर शेयर वैल्यू 40 रुपीज है. तो उसके जितने शेयर होल्डर्स है उसको हम लोग पर शेयर 40 रुपीज पे करना है. पेमेंट कैसे करोगे? बाय इश्यूइंग द सोहन लिमिटेड शेयर. सोहन लिमिटेड का शेयर कितने में इश्यू होगा? 120 में. कितने में इश्यू होगा? 120. तो मोहन लिमिटेड के शेयर की वैल्यू 40 है, उसके पर शेयर, शेयर होल्डर को पर शेयर 40 मिलना चाहिए. क्या उसको मिलेगा? सोहन का शेयर मिलेगा. कौन से प्राइस पे मिलेगा? 120 रुपीज पे उसको मिलेगा. इंट्रिंसिक वैल्यू का ये यूज है. तो आप देखोगे मोहन लिमिटेड के शेयर्स की वर्थ कितनी होगी. तो आप मोहन लिमिटेड का आप शेयर देखोगे, मोहन लिमिटेड में कितने शेयर्स है? 12 लाख डिवाइडेड बाय 50 यानी 24,000 शेयर्स है. तो 24,000 शेयर्स इंटू 40, तो उसकी टोटल वर्थ, मोहन सेलिंग कंपनी की टोटल वर्थ है 960. परचेजिंग कंपनी विल हैव टू मेक द पेमेंट इक्वल्स टू 960, तो पे करना है. अब कैसे पे करें? तो एक तो शेयर इश्यू हो रहा है. कितना शेयर इश्यू हो रहा है? तो यहां पे आपको रेशियो दिया हुआ है. देखो दे इश्यू 3 शेयर्स अगेन एवरी 10 शेयर. अब इसके पास कितने हैं? 24,000. मोहन के टोटल शेयर कितने हैं? 24,000. सो आप ऐसे कैलकुलेट कर सकते हो, 3 purchase consideration to be satisfied issue of 3 fully paid shares of Sohan, again exchange of 10 equity share of Mohan. So you can say 3 3 then 10 24,000 share, then how much? So you will have this. If you see, purchase consideration was to be satisfied by issue of 3 fully paid shares of Sohan Limited in exchange of every 10 shares. Yahan pe, I'm sorry,
10, then 3, 24,000, then how much? So it would be 7,200 share being issued. तो purchasing company, selling company को कितने share issue करेंगे? 7,200 at rupees 120. Total payment होना चाहिए 960. जितना बाकी बचेगा वो cash issue होगा. तो अब देखो equity share 24,000 into 3/10. तो 7,200 share 100 रुपी face value होगा, 20 रुपीस premium. So total तो 960 pay करना है. 720 plus 144 share की value रहेगा. Balancing would be the cash. तो रेशियो का यूज ये होता है, ये जो आप रेशियो दिया हुआ है कि 10 देन 3 24000 देन हाउ मच, सो 7200 शेयर्स विल बी इश्यूड एट 120. 120 कहां से आया? इंट्रिंसिक वैल्यू, परचेसिंग कंपनी का इंट्रिंसिक वैल्यू 120. तो परचेसिंग कंपनी सेलिंग कंपनी को जितना शेयर इश्यू करेगा कौन से वैल्यू पे करेगा? इंट्रिंसिक वैल्यू. परचेसिंग कंपनी सेलिंग कंपनी के एक शेयर को कितना पे करेगा? उसके इंट्रिंसिक वैल्यू. तो देखो मोहन लिमिटेड की इंट्रिंसिक वैल्यू 40 रुपीस है, टोटल शेयर 24, 24 इंटू 40 टोटल 960,000 पे करना है. कैसे पे करेगा? हाउ? सोहन लिमिटेड पे शेयर इश्यू करेगा, बाकी के लिए कैश देगा. शेयर कितना इश्यू करेगा? तो रेशियो दिया हुआ है 10 देन 3 24,000 देन हाउ मच, 7200 शेयर एट 120. ये हो गया टोटल तो 960, बैलेंसिंग वुड बी द कैश. दिस इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, यू नीड टू सी दिस वीडियो ट्वाइस थ्राइस सो यू अंडरस्टैंड बेटर. नाउ अकाउंटिंग इन द बुक्स ऑफ मोहन लिमिटेड, दैट्स अ सेलिंग कंपनी. एज आई टोल्ड यू, सेलिंग कंपनी में स्टैंडर्ड प्रोसेस मैंने बताया हुआ है, स्टेप्स यू हैव टू फॉलो इन एवरी क्वेश्चन, यू कैन फॉलो द सेम स्टेप्स. पहला क्लियरेंस ऑफ द बैलेंस शीट फुली, जब आप बैलेंस शीट क्लियर कर रहे हो All asset, all liability, everything in balance sheet you have to transfer to the stated account at book value. फिर होगा PCDU, PC receive. Then realizing assets, payment liability which is not taken over purchasing company. अगर liquidation expense है, then realization profit loss and payments to shareholders. तो सबसे पहला step क्या होगा? Balance sheet को clear करना है. पहले balance sheet की सारी asset को हम लोग transfer करेंगे. कहाँ पे asset को transfer करेंगे? Realization में. अच्छा, असेट का बैलेंस क्या होता है? डेबिट. अगर उसको ट्रांसफर करना है तो क्या करना पड़ेगा? क्रेडिट. कहां पे कर रहे हो? रियलाइजेशन. सो एंट्री क्या होगा? रियलाइजेशन अकाउंट डेबिट टू ऑल दोस असेट. तो रियलाइजेशन में डेबिट साइड हम लोग सारी असेट लिखेंगे, फिक्स असेट, इन्वेस्टमेंट, करंट असेट. अगेन आप बोलोगे सर इसमें वैल्यूएशन तो नहीं लिया. व्हेन यू पास दिस एंट्री, फर्स्ट स्टेप, क्लियरेंस ऑफ द बैलेंस शीट फुली, इट हैज टू बी एट बुक वैल्यू ओनली, नो एडजस्टमेंट टू बी कंसिडर. देन वी हैव टू कंसिडर लायबिलिटी. बैलेंस शीट में जितनी लायबिलिटी है उसको हम लोग रियलाइजेशन में क्रेडिट करेंगे. असेट लायबिलिटी हो गया. कैश अगर है, परचेसिंग कंपनी लेके जा रहा है, तो रियलाइजेशन में परचेसिंग कंपनी लेके नहीं जा रहा है तो कैश अकाउंट में आएगा. मगर यहां पे तो हमें क्वेश्चन में आप देखोगे तो क्वेश्चन में कैश बैंक तो है नहीं, कहीं दिया हुआ नहीं है प्रेजेंटली इसमें, तो वी डोंट हैव टू प्रेजेंटली राइट, वेट फॉर दैट. अभी क्या होगा? बैलेंस शीट में असेट आ गया, लायबिलिटी आ गया. अभी शेयर कैपिटल बचा, तो शेयर कैपिटल कहां पे आएगा? शेयर होल्डर्स को. तो यहां पे बाय शेयर कैपिटल, शेयर कैपिटल का बैलेंस क्रेडिट होता है, उसको ट्रांसफर करोगे तो क्या होगा? डेबिट. तो इक्विटी शेयर कैपिटल अकाउंट डेबिट टू इक्विटी शेयर होल्डर. असेट साइड जो लॉसेस है, पीएनएल प्रिलिमिनरी एक्सपेंसेस, तो दैट इज अ लॉसेस, तो वो कौन, किस पे आप चार्ज करो, ट्रांसफर करोगे, चार्ज करोगे? इक्विटी शेयर होल्डर्स को. तो वहां पे इक्विटी शेयर होल्डर्स को हम लोग यहां पे डेबिट हो जाएगा. We'll write this. ये हो गया preliminary expenses 44,000, profit loss 2 lakh rupees. By this first adjustment complete. अभी next one. पहला step complete हो गया, कौन सा? Clearance of the balance sheet fully. Asset transfer गया, liability, share capital, miscellaneous expenditure. अभी PC due, purchase consideration due. किससे पैसा लेना है? Purchasing company. That is a सोन लिमिटेड. एंड यहां पे देयर इज अ मिस्टेक इन द नेम, इट इज अ सोहन लिमिटेड. सो परचेसिंग कंपनी अकाउंट डेबिट टू व्हाट गोज आउट क्रेडिट, क्या जा रहा है? नेट असेट. नेट इज कहां पे? रियलाइजेशन में. सो परचेसिंग कंपनी अकाउंट डेबिट टू रियलाइजेशन. परचेसिंग कंपनी में डेबिट होगा रियलाइजेशन अमाउंट, पीसी का लिखेंगे 960, यहां पे बाय सोहन लिमिटेड 960, पीसी ड्यू, पीसी रिसीव. अब हमें पीसी मिल रहा है, व्हाट कम्स इन डेबिट, क्या मिल रहा है पीसी में? दो चीज,
इक्विटी शेयर्स कैश, तो कैश मिलेगा यहां पे एंड इक्विटी शेयर मिलेगा। गिवर द क्रेडिट, कौन गिवर है? सोहन लिमिटेड। तो कैश आ रहा है 96,000, इक्विटी शेयर आया 846, गिवर द क्रेडिट। तो आप यहां पे कैश एंड इक्विटी शेयर दोनों क्रेडिट करोगे, गिवर द क्रेडिट। अभी क्या होगा, अब देखोगे सोन लिमिटेड में 960 रिसीव करना था, 864 आ गया, 96 दोनों आ गए, यानी अकाउंट, दिस अकाउंट विल गेट टैली। अभी कोई ऐसी असेट नहीं है जो परचेसिंग कंपनी लेके नहीं जा रहा है, ऐसी कोई लायबिलिटी नहीं है जो परचेसिंग कंपनी लेके नहीं जा रहा है। आप क्वेश्चन में देखोगे देयर इज नो असेट्स अदर देन, कोई भी असेट ऐसा नहीं है जो परचेसिंग कंपनी लेके नहीं जा रहा है। तो नेक्स्ट हमें क्या करना होगा, रियलाइजेशन अकाउंट क्लोज करेंगे एंड डिफरेंस रिप्रेजेंट प्रॉफिट, यहां पे आ रहा है तो प्रॉफिट है, यहां पे जाएगा तो लॉस। अब ये प्रॉफिट किसको ट्रांसफर करेंगे, दिस प्रॉफिट विल हैव टू बी ट्रांसफर टू इक्विटी शेयर होल्डर अकाउंट, तो इक्विटी शेयर होल्डर्स को प्रॉफिट क्रेडिट करेंगे। नाउ वी हैव टू मेक द पेमेंट्स टू इक्विटी शेयर होल्डर। अभी इक्विटी शेयर होल्डर्स को पे करने के लिए हमारे पास क्या है, एक तो ये 96,000 है, ये 864 है जो हम इक्विटी शेयर होल्डर्स को दे देंगे। एंट्री क्या होगा, रिसीवर द डेबिट, इक्विटी शेयर होल्डर अकाउंट डेबिट टू व्हाट गोज आउट क्रेडिट, क्या जा रहा है, कैश 96 जा रहा है, इक्विटी शेयर 864, रिसीवर द डेबिट। तो आप क्या करोगे, इक्विटी शेयर होल्डर्स अकाउंट को डेबिट करोगे, ये दोनों अकाउंट क्या हो जाएगा, क्रेडिट, दिस टू अकाउंट विल बी क्रेडिटेड, 96,000 कैश पेमेंट होगा, 864 के शेयर ट्रांसफर होंगे। सो यू विल हैव इक्विटी शेयर होल्डर्स को 864 के शेयर दे दिए, 96 कैश। अब ये अकाउंट क्या हो जाएगा, टैली हो जाएगा, ये अकाउंट टैली होगा, ये भी अकाउंट टैली हो जाएगा, दिस अकाउंट इज ऑल्सो गेट टैली एंड ऑल योर ट्रीटमेंट वुड गेट ओवर। सो दिस इज ऑल अबाउट द अकाउंटिंग ट्रीटमेंट इन द बुक्स ऑफ सेलिंग कंपनी। देन इन द परचेसिंग कंपनी वी हैव बीन आस्क्ड द जर्नल एंट्री, दो जर्नल एंट्री, एक असेट लायबिलिटी इनकॉर्पोरेट करना है, दूसरा पेमेंट करना है। तो इनकॉर्पोरेशन में क्या करना है, जितनी भी असेट लायबिलिटी उसको इनकॉर्पोरेट करना है। तो असेट सारी आएगी परचेसिंग कंपनी में, व्हाट कम्स इन डेबिट, डेबिट करोगे, लायबिलिटी क्या करोगे, क्रेडिट करोगे। टू पेमेंट किसको करना है, लिक्विडेटर ऑफ सोन, तो टू लिक्विडेटर। अभी इसमें परचेसिंग कंपनी के लिए क्या इंपॉर्टेंट है, वो जो असेट है ना वो रिवाइज वैल्यू पे लेके आते हैं, तो यहाँ पे आपको रिवाइज वैल्यू कंसिडर करना है। सो फिक्स असेट अकाउंट डेबिट 12 लाख, करंट असेट 560, इन्वेस्टमेंट 2 लाख, 2 डिबेंचर क्रेडिटर एंड 2 लिक्विडेटर ऑफ मोहन लिमिटेड। जितना हमने नेट असेट था उतना ही पेमेंट किया था, तो यहाँ पे गुडविल कैपिटल रिजर्व कुछ आना ही नहीं, बिकॉज वी हैव मेड पेमेंट इक्वल्स टू द नेट असेट, दैट इज 960 जितना वैल्यू था उतना ही पेमेंट किया। तो फिक्स असेट 12 लाख, करंट असेट सारी की सारी असेट जो सोन लिमिटेड की 12 लाख है, इन्वेस्टमेंट था एंड करंट असेट, दिस वी हैव इनकॉर्पोरेटेड। अभी पेमेंट करेंगे, रिसीवर द डेबिट, लिक्विडेटर ऑफ, यहां पे लिक्विडेटर ऑफ, देयर इज अ प्रिंटिंग मिस्टेक, मोहन अभी यहां पे आप देखोगे, यू मे हैव क्वेश्चन सर कि ये करंट असेट 576 है, देन व्हाई हियर वी हैव टेकन 560, हमने 560 इसीलिए लिया हुआ है बिकॉज वहां पे स्टॉक का वैल्यूएशन डाउन हुआ था, सो इसीलिए 560 स्टॉक का वैल्यू माइनस किया था। पेमेंट करेंगे लिक्विडेटर ऑफ मोहन, 2 शेयर इश्यू किया था, इक्विटी शेयर कैपिटल फेस वैल्यू से 120 रुपये में 20 रुपये प्रीमियम और 96,000 कैश दिया था, सो टेक कैश। Receive the debit, liquidator account debit to equity share capital to securities premium to cash. This is the entry in the books of purchasing company. Thank you very much.